नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। लघुचाप प्रभाव में आज राज्य में प्रबल बर्षिब। आज सन्धार उपकूल समेत दक्षिण आभ्यंतरण जिलागुड़िक प्रबल वर्षार संभावना रही। उत्तर तथा उत्तर उपकूल जिलागुड़िक प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग। बालेश्वर समेत 18 जिले में प्रबल वर्षार संभावना नहीं सतर्क कर पाणीपाग विभाग। एपटे आसंता काली ठारू राज्य में बढ़ वर्षार परिमाण। ऑरेंज वार्निंग नहीं हाई अलर्ट रखी पाणीपाग विभाग। 7 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना रही। गजपति गंजाम कंधमाल कलाहांडी समेत बलांगीर बौद्ध और बरगढ़ जिला को आसंता काली प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना थिबारु सतर्क करेछि पाणीपाग विभाग। एबे तलिया अंचल जलबंदी समस्या सृष्टिर संभावना थिबा बेले पहाड़िया अंचल में भूस्खलन भली संभावना थिबारु ऑरेंज वार्निंग जारी होइथिबा जिलामानकर जिला प्रशासन को सजग रहिबा पई एसआरसी सूचना दैछन्ति। तबे सृष्टि होइथिबा घूर्णी बलय आगामी 24 घंटा मध्य लघुचाप परिणत हेबो एवं परवर्ती 24 घंटा मध्य यह वेलमार्क रूप नेबो बोली सूचना दैछि पाणीपाग विभाग। जहाँकि आगामी 5 दिन पर्यंत राज्यर उपकूल समेत आभ्यंतरण और दक्षिण में प्रबल वर्षार संभावना रही। एने अधिकांश जिला को हाई अलर्ट ऑरेंज वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। तबे निश्चय जानी रखंतु आज संध्या ठारू आसंता काली सकाळ मध्य बालेश्वर समेत केउ 18 जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही और आसंता काली केउ सब जिला मानकु ऑरेंज केउ सब जिला मानकु येलो वार्निंग नहीं सतर्क करिछि पाणीपाग विभाग। ता पूर्व आज आपण मान अंचल स्थिति कोन रही निश्चय कमेंट बॉक्स में जणातु और वीडियो भलो लागले लाइक शेयर करंतु। तो भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र मिलता सूचना अनुसार बंगोपसागर तथा ओडिशा उपकूल सृष्टि होती घूर्णी बलय आगामी 24 घंटे लघुचाप रूप नेबा नहीं संभावना करछि पाणीपाग विभाग। जार प्रभाव में आगामी 25 तारीख पर्यंत राज्य में देखा मिल वर्षा प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना थी चेतावनी जारी करछि पाणीपाग विभाग। बट आज सन्धार उपकूलवर्ती जिलागुड़िक हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा लगी रहिबो एवं रातिर वर्षार परिमाण बढ़िबा नहीं सूचना देछि पाणीपाग विभाग। विशेषकर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा कटक जाजपुर समेत केउझर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा दक्षिण उपकूल समेत दक्षिण आभ्यंतरण जिला विशेषकर गजपति रायगड़ा कलाहांडी नवरंगपुर समेत कोरापुट और मालकानगिरी जिला जारी होइछि येलो वार्निंग। आगामी 24 घंटा मध्य समस्त जिला मानकर प्रबल वर्षार संभावना थिबारु आज संध्या ठारू आसंता काली सकाळ 8:30 मध्य समस्त जिला मानकु येलो वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। गोटे गत 24 घंटा मध्य राज्यर अधिकांश जिले में वर्षार परिमाण कमिछि। तबे सर्वाधिक वर्षा खोर्धाठारे देखा मिली 50 मिलीमीटर वर्षा होइथिबा बेले कोरापुट 41 मिलीमीटर और कटक 37 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होइछि।